बड़ी खबर आ रही है रशिया से। रूस में जबरदस्त भूकंप का झटके महसूस किए गए। ये इतना हाई लेवल का ये अर्थक्वेक था कि इसने बहुत सारी बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को धराशायी कर दिया, जमीन दोज हो गई। ये कल ये अर्थक्वेक आया है, इसकी जो तीव्रता कही जा रही है वो 8.7 का अर्थ होता है सबसे भयंकर कैटेगरी का भूकंप। तो भयंकर भूकंप से थरथराया रशिया, बड़ी बड़ी बिल्डिंग इसकी धराशायी हो गई। आइए आपको कुछ विजुअल्स दिखाते हैं रशिया के अर्थक्वेक्स का, आइए देखते हैं।